हेलो फ्रेंड, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी सार के मोबाइल सॉल्यूशन में। आज हमारे पास एक हैंडसेट आया है जो कि पोको M3 का हैंडसेट है। ये कम्प्लीटली डेट कंडीशन में आया है। एक दुकानदार भाई ने मुझे मोबाइल सेंड किया है, तो इसका कंडीशन काफ़ी ख़राब होके पड़ा है क्योंकि इसके पावर आईसी का जो शील्ड वगैरह है वहाँ पे निकाला गया है और काफ़ी इसमें शायद हीट दिया है। तो बोर्ड की कंडीशन मैं आपको दिखा दूंगा दोनों साइड। उससे पहले मैं कहना चाहूँगा, वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को पूरा देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अपने दोस्तों से भी शेयर कर देना आप अगर टेक्नीशियन भाई हो। तो देख सकते हो पीछे की साइड अच्छा दिख रहा है। अब देख सकते हो यहाँ पे सीपीयू के ऊपर अच्छा खासा हीट दिया गया है क्योंकि सीपीयू के जो बॉल होते हैं वो भी बाहर आ चुके हैं। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। आपको हल्का सा दिख रहा है वहाँ पे दो बॉल देख सकते हो। एक बॉल मैंने निकाला है ट्विजर से। तो मैं टेक्नीशियन भाई जो नए टेक्नीशियन भाई है, मैं उनसे कहना चाहूँगा कि जो पेस्टेड आईसी रहता है वहाँ पे अगर आप हीट दोगे तो काम नहीं होगा। अगर आपको करना है तो उसमें आप अच्छे से प्रैक्टिस करो। सीपीयू के ऊपर आपके पास स्क्रैप बोर्ड वगैरह होंगे तो उसके ऊपर सीपीयू रिवॉल्विंग के लिए उसका प्रैक्टिस करो, आपका हैंड स्किल सही करो। तो आप हीट देने से अच्छा कि आप उसको निकाल के अच्छे से रिवॉल्विंग करके लगाओ। कि काफ़ी हैंडसेट अभी इस टाइम जो है, काफ़ी हैंडसेट ऐसे आते हैं कि हमारा सीपीयू रिवॉल्विंग से हो जाता है। देख सकते हो बैटरी कनेक्टर पे जो शॉर्टिंग वगैरह कुछ भी नहीं है, रीडिंग बिल्कुल नॉर्मल है। मैं रिवर्स वाइज और फॉरवर्ड वाइज दोनों मैं आपको चेक करा के दिखा दिया हूँ। देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर मल्टीमीटर पे कि इसमें कुछ भी शॉर्टिंग हमारे बैटरी कनेक्टर के ऊपर नहीं है। तो मैंने इसमें पहले ही थोड़ा सा चेक कर लिया था इसमें कहाँ से फॉल्ट है, क्योंकि अगर कोई टेक्नीशियन भाई हैंडसेट छेड़ते हैं पहले तो उसको बनाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है। तो मैंने फॉल्ट को ट्रेस कर लिया था, उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं आपको दिखा देता हूँ इसका जो बक लाइन है, जो देख सकते हो बक लाइन में जो कॉइल वगैरह लगे हैं उसमें मैं शॉर्टिंग आपको चेक करा के दिखा देता हूँ। मैं एक बाय एक आपको चेक करा के इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको इसमें से कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिले, आपको थोड़ा सा नॉलेज मिल जाए। तो देख सकते हो मैं एक बाय एक करके चेक करा रहा हूँ। देख सकते हो ये वाला जो कॉइल है इसमें देख सकते हो फुल शॉर्टिंग आ रहा है। देख सकते हो यहाँ पे फुल शॉर्टिंग आ रहा है। और यहाँ पे एक कैप है जो उसमें भी दोनों साइड हमारा ग्राउंड हो चुका है। आप मल्टीमीटर के ऊपर देख लेना, और मैं जो प्रोप लगा रहा हूँ उसमें भी चेक करना। देख सकते हो यहाँ पर भी एक कैप है जो कि फुल शॉर्ट है। आपके पास अगर बोर्नियो का बीट मैप वगैरह है तो बीट मैप ओपन करके देख लेना। इसका जो लाइनिंग है डायरेक्टली सीपीयू से आता है। तो इस टाइम मैं क्या करूँगा, वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके रखूँगा और डायरेक्टली इस पर मैं सीपीयू और एमएमसी को दोनों को रिवॉल्व करूँगा। उसके बाद देखता हूँ कि हैंडसेट चालू होता है कि नहीं होता है। चलो फ्रेंड, वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके रखूँगा, वीडियो में बने रहें। और आपके मन में अगर कोई डाउट वगैरह है तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपको मेरे पास हैंडसेट वगैरह भेजना है तो जब स्टार्टिंग में वीडियो चालू होता है, मैं काफ़ी सारे भाई पूछते भाई आपका नंबर क्या है, तो आप भाई पूरे वीडियो देखोगे तो आपको समझ में आएगा ना। स्टार्टिंग में मैं अपना नंबर दे के रखा हूँ, तो आपको कुछ पूछना है, कुछ जानकारी चाहिए तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो और नीचे कमेंट में भी बता सकते हो। चलो वीडियो में बने रहो।
तो फ्रेंड बोर्ड को मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया। यहाँ पे कुछ पार्ट है जो लाइट बहुत परेशान कर रहा है, उसकी वजह से मैं रिवॉल्विंग सीपीयू और एमएमसी की रिवॉल्विंग का वीडियो मैं दिखा नहीं पाया। और जो पार्ट हमारा जो बकलाइन हमारा शॉर्ट था, देख सकते हो अभी नॉर्मल कंडीशन में आ चुका है रिवॉल्विंग करने के बाद। तो मैं आगे आपको दिखा दूंगा कि हमारा हैंडसेट चालू होता है कि नहीं होता है, ठीक है। तो फ्रेंड फाइनली हमने सीपीयू और एमएमसी को रिवॉल्विंग कर दिया है और बोर्ड को भी अच्छे से क्लीन कर दिया है। बैटरी थोड़ा लूज़ है, इसका कनेक्टर थोड़ा सा लूज़ हो चुका है, तो उसको पकड़ के फिर हमको चालू करके देखना पड़ेगा कि हमारा हैंडसेट चालू होता है कि नहीं होता है। तो जो हमारा जो 2 लाइन हमारा शॉर्टिंग बता रहा था, जो हमारा बक लाइन जो शॉर्टिंग आ रहा था, वो कम्प्लीटली शॉर्टिंग रिमूव हो चुका है। और पे देख सकते हो, मैंने आपको मल्टीमीटर से दिखा भी दिया है लास्ट में, इसमें नॉर्मल जीआर भी आ चुका है। तो फ़ोन को ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है कि उसका बैटरी लूज़ है और यहाँ पे शायद पावर बटन का जो टिप्स है वो अच्छे से कनेक्ट नहीं हुआ है। तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। देख सकते हो फ्रेंड, फ़ोन हमारा फर्स्ट लोगो पे आ चुका है, कम्प्लीटली ऑन हो चुका है। शायद हमारा 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो वीडियो से आपको क्या सीखने के लिए मिला, कुछ ना कुछ आपको जानकारी इसमें मिल गया है, क्योंकि इसमें देख सकते हो उसका जो बोर्ड का कंडीशन है पेज डाल के काफ़ी वीडियो में उतना क्लियर नहीं दिखा, क्योंकि वीडियो में अच्छे से जो पेस्ट वगैरह लगा होता है तो अच्छे से दिखता नहीं। क्योंकि बोर्ड का जो कंडीशन था, मुझे काम करने का इच्छा भी नहीं था इस हैंडसेट के ऊपर, क्योंकि इस टाइप से अगर हैंडसेट आता है ना तो बनाने में काफ़ी दिक्कत होता है। देख सकते हो फ्रेंड, कम्प्लीटली फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है, तो आपको ट्रेसिंग भी आपको थोड़ा बहुत मालूम चल गया है कि हमारा कहाँ से फॉल्ट था। चलो फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट और एक वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग।